अरे गिलहरी का खांसी की वजह से नींद उड़ गया। अभी भालू ने छूकर चेक किया, अजय देगा आइडिया, और फिर दवाई लाकर उसको खिला दिया, जिससे गिलहरी तुरंत सो गई अरे जादू। और जोर जोर से खर्राटे लेने लगी। अरे और भालू का नींद भी उड़ गया। तेरी माँ का भरोसा और भालू गया और उसके मुंह में उंगली डाल दिया, लेकिन फिर भी। तभी भाल ने केला डाला, लेकिन फिर भी। तभी भालू ने पाइप को मुंह में डाला और बाहर एक पेड़ के छेद में पाइप घुसा डाला। पेड़ अंदर शेरू का नींद उड़ गया। तभी शेरू पाइप समेटता हुआ जाने लगा। गजब आदमी है यार। इधर गिलहरी ने उठाकर पाइप को भालू के मुंह में डाल दिया। मस्त सो जाता तभी शेरू वहाँ आ गया मार हो जाएगा, घर हम बंद हो जाएगा। और पाइप तोड़कर उसमें जोर से हवा डाला और छोड़ दिया। ग्रेविटी कहाँ गई इसमें? भालू के अंदर का हवा निकल गया और भालू गिलहरी से भी छोटा हो गया। ओ लो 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 मेरा बाप।